नज़ला, खांसी, बुखार, ज़ुकाम, इन तमाम चीज़ों ने ना आज सर्दियाँ शुरू होने से पहले मुझे तो अपनी लपेट में ले लिया है। अगर आप भी इन तमाम चीज़ों का शिकार हैं और आपको नहीं समझ आ रही कि आप क्या करें, डॉक्टर से आप लोगों ने मेडिसिन ले लिया लेकिन इसके बावजूद आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, आप लोगों को इन तमाम तकलीफ़ से आराम नहीं मिल रहा, तो आप इसके लिए कौन-सा ऑर्गेनिक किस्म का इलाज अपना सकते हैं, जानिए मेरी आज की इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। तो जी आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। मेरी आवाज़ से आप लोगों को पता चल रहा होगा कि मेरा ना गला बहुत बहुत नहीं, थोड़ा बहुत ख़राब है, जिसकी वजह से मुझसे ना वॉइस ओवर हो नहीं थी रही। लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस ख़राब तबीयत में ही वॉइस ओवर करूँ ताकि व्यूवर्स को पता चल आया है व्यूवर्स को पता चल सके कि मैं कितनी ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ, कितनी ज़्यादा डेडिकेशन के साथ मैं अपने चैनल पर वर्किंग कर रही हूँ ताकि मैं ग्रो हो सकूँ और फिर आप लोगों को भी वो तमाम चीज़ें बता सकूँ जो कि मेरी इस सक्सेस जर्नी में मेरे लिए हेल्पफुल रही थी। तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। देखिए जी, अगर मेरी तरह ही आपके गले में खराश हो रही है ना इस तरह से बार बार आपको करना पड़ रहा है, तो उसके लिए मैं आप लोगों को रेकमेंड करूँगी अदरक का कहवा। जी हाँ, अदरक का कहवा बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है और ये बहुत ज़्यादा ना वार्म भी रखता है आपको। और सर्दियों में जब तक आप इस कहवे का इस्तेमाल करते रहेंगे, इंशाल्लाह ताला आपका ना तो गला ख़राब होगा और ना ही आपको ठंड लगेगी, बल्कि आप लोगों को ना गर्मी लगनी शुरू हो जाएगी। जी हाँ, तो आप लोगों ने इस कहवे को किस तरह से बनाना है, आप देख लें कि अगर ज़्यादा मेंबर्स ने ये कहवा पीना है तो फिर आप 2 से 3 कप बना लें। लेकिन अगर आप अकेली या अकेले का गला ख़राब है, आपको ख़राश हो रही है आपके गले के अंदर, तो उसके लिए आप 1 कप पानी लें। उसके अंदर थोड़ी बहुत अदरक को छील कर काट लें, छोटे-छोटे जिस तरह से हम लोग उसको चॉप करते हैं ना, वैसे करके उसके अंदर डाल दें। अगर नहीं तो उसको कतलों की सूरत में भी आप पानी के अंदर डाल सकते हैं। अगर आप उसके अंदर थोड़ा-सा टेस्ट क्रिएट करना चाहते हैं, उसको थोड़ा-सा टेस्टी बनाना चाहते हैं, तो हल्का-सा ना उसको टच दे लें मिंट का। लाइट सा आप लोगों ने उसके अंदर मिंट डालना है और इसके साथ ही आप लोगों ने उसके अंदर ऐड कर लेनी है थोड़ी-सी शुगर। अगर शुगर नहीं है तो आप उसके अंदर थोड़ी-सी हनी ऐड कर सकते हैं। अगर आप लोगों के पास ये चीज़ अवेलेबल है तो ठीक है, अगर नहीं है देन इट्स ओके, आप शुगर का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए जी, बढ़ते हैं कहवा बनाने के तरीके की तरफ। देखिए, मेरी पूरी बात आप लोगों ने सुन लेनी है। कहवे का तरीका जिस तरह से मैंने आप लोगों को बताना है ना, सेम वैसे ही तरीके से आप लोगों ने अपने कहवे को बनाना है गले की खराश को दूर करने के लिए। ये नहीं कि वीडियो के स्टार्ट पे ही आप लोगों ने सिर्फ इन 3 इंग्रेडिएंट्स का नाम सुन लिया और इसको घोल-घाल कर आप लोगों ने ना कहवा बना लेना है। ऐसा नहीं करना, मेरे साथ वीडियो के अंत तक आप लोगों ने बने रहना है। तो चढ़ा लें जी, चूल्हे के ऊपर आप एक पतीला, पानी का पतीला चढ़ा लें या फिर 1-2 कप पानी का चढ़ा लें। अब उसके अंदर आप लोगों ने जो कटी हुई अदरक थी ना आप लोगों की, उसको ऐड कर लेना है। और उसको ऐड करने के बाद अब आप लोग बिल्कुल थोड़ा-सा पुदीना डाल लें अपने अदरक वाले पानी में, ठीक है? पुदीना डाल दिया आपने, अब इसको उबाल आने दें, आने दें, आने दें। अच्छी तरह से उबाल लें इसको। अच्छी तरह से उबालने के बाद अपने कहवे को आप लोगों ने उतार लेना चूल्हे से नीचे। जब उतार लें तो इसको ठंडा करने के बाद, ठंडा नहीं नॉर्मल सा आप कर लें इसको ठंडा, ताकि ज़्यादा गर्मा गर्म आपके गले को न जला सके। तो थोड़ा सा ठंडा करने के बाद कहवे के अंदर आप लोग डाल लें हनी। हनी नहीं है तो आप लोग डाल लें शुगर। और जब शुगर डाल चुके फिर इसको गोल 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 घुमाएं ताकि वो अच्छे से इसके अंदर रच बस जाए। जिस तरह से नई वाली दुल्हन आकर अपने ससुरालियों के घर में रच बस जाती है ना, आप लोगों ने बिल्कुल वैसे ही अपनी शहद को या चीनी को अपने मिंट और अदरक वाले, ये मैं क्या बोल रही हूँ, कभी मैं हनी बोल रही हूँ, कभी मैं शहद बोल रही हूँ, कभी मैं पुदीना बोल रही हूँ, कभी मैं मिंट बोल रही हूँ, तो फिर अदरक को भी हम लोग जिंजर कह लेते हैं। जी हाँ, जिंजर, मिंट और हनी के जो आप लोगों ने कहवे के अंदर क्या डालना था, अरे यार जो भी डालना था डाल लेना आप लोग, मुझे नहीं समझ आ रही है। एक तो मेरा गला भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहा है, उसके बावजूद मैं आप लोगों को एक रेमेडी बता रही हूँ जो कि इतनी ज़्यादा यूज़फुल है इस विंटर के अंदर। तो आप लोगों ने फिर इसको थोड़ा सा ठंडा करने के बाद पी लेना। 1 दफ़ा ट्राई करें, 2 दफ़ा ट्राई करें, 3 दफ़ा ट्राई करें। वैसे तो आप सुबह और दोपहर को या फिर सुबह और शाम को ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका एक दिन के अंदर इस कहवे के इस्तेमाल से गला ठीक नहीं हो रहा तो फिर आप दूसरे दिन भी अप्लाई करें। अगर दूसरे दिन भी नहीं ठीक हो रहा, तीसरे दिन अप्लाई करें।
लेकिन अगर आपको लगे कि आपका जो गला है वो इस रेमेडी से ठीक नहीं हो रहा, तो फिर मैं आपको रेकमेंड करूँगी कि आप डॉक्टर के पास ज़रूर जाएँ, उनको चेकअप करवाएं। और ये वाला कहवा आप लोगों ने 1 साल से कम उम्र बच्चों को बिल्कुल भी नहीं देना। और सर्दियों में अपने आप को आप लोगों ने ठंडी चीज़ें खाने से भी गुरेज़ां करना है और अपने आप को गरम गरम मशरूबात के हवाले कर देना है। तो मेरी आज की वीडियो यही थी। उम्मीद करती हूँ कि ये आपके लिए यूज़फुल होगी। बनाई तो नहीं थी जा रही, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि कहीं मेरी छुट्टी ना हो जाए यार यूट्यूब से, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना अपनी बीमारी को मुलाहिजा फरमाते हुए मैं आपको कोई ऐसी रेमेडी बताऊँ जो कि आप लोगों के लिए और मेरे लिए भी यूज़फुल हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई व्लॉग के साथ, एक नई एनर्जी के साथ। तब तक आप सब लोग अपने अपने वालिदैन को और अपने प्यारों का रखिएगा ढेर सारा ख्याल। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चेक करें मेरी स्पीड।